نعبد السميع العليم الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وشفيعنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا وشفيعنا مولانا محمد المبارك وسلم سيدي يا نبي الله صلى الله تعالى عليه وسلم مرید خراباتی کے لیے ایک جرعہ تمہارا کافی ہے. یہ وہ کلام میں پیش کر رہا ہوں کہ جو شیخ المشائخ صوفی ملت مرشد بڑھا سرکار سید جہانگیر اشرف اشرفی الجیلانی رضی اللہ تعالی عنہ و نواس محدث عظیمہین کو بے حد پسند تھا اور حضور صوفی ملت جب اپنا سفر اخروی طے کرنے والے ہیں اس سے چند گھنٹے پہلے تقریباً پانچ یا چھ گھنٹے پہلے ہم اور بڑے عالم حضرت کے پاس ہی بیٹھے تھے. حضرت نے فرمایا کہ نانا نام کی لاش سنا دو. حضور نے حضرت نے کہا آقا نعمت اور حضرت عزیز و برکت سرکار سیدنا سیدی محمد محمد سے عظمی رضی اللہ تعالی عنہ جو آپ کے گھر کی نانا نام تھے اور انہی کی یہ مشہور نعت پاک ہے. فرمایا کہ مجھے سناؤ اس نعت پاک کو. اور حضور صوفی ملت نے بس اسی نعت پاک کو سننے کے بعد پھر کسی سے کوئی گفتگو نہیں کی اور زبان پر صرف درود پاک اور کلمہ طیبہ اور اپنی منزل مقصود کی طرف روانہ ہوئے. اس کلام کو پیش کرنے سے پہلے میں ذرا کچھ لمبی چوڑی باتیں آپ کے سامنے ہی پیش کروں گا. جو کہنا تھا وہ ہمارے دو بڑے ہی معتبر عالم دین ناصر حضرت علامہ مولانا مفتی محمد فیاض علی صاحب نعیمی اشرفی خلیفہ حضور صوفی ملت اور فاضل نوجوان حضرت علامہ مولانا مفتی عبدالقادر صاحب اشرفی ان دونوں نے آپ کے سامنے پیش کیا اپنی زبان میں آپ کے مسلمان تھے لیکن کچھ میں نے سمجھنے کی کوشش کیا. صوفی ملت کی زندگی ان کا طرز عمل ان کی کوالٹی ان کی خوبی ہم اور آپ بیان کریں تو یہ ہوگا کہ اشرف میاں صوفی ملت کے جانشین ہیں ان کے بیٹے ہیں اس لیے اس طرح سے تعریف کر رہے ہیں مولانا مقبول احمد صاحب کے بلا جن کی زندگی کے بعد لمبا پیریڈ تھا سرکار صوفی ملت کے سارا گزرا. یہ ان خوش نصیب لوگوں میں سے ہیں کہ جن کو تو صوفی ملت اپنا مرید نہیں بلکہ اپنی مراد سمجھ رہے تھے. یہ بہت لوگ ہیں. صوفی ملت کی حقیقت کو اگر سمجھنا ہے تو اگر کسی کی حقیقت کو سمجھنا ہے کسی کے متعلق کو جاننا ہے دور کی بول بڑی اچھی لگتی ہے اس کی آواز بڑی سہانی لگتی ہے لیکن اگر پتہ لگانا ہے کسی کی زندگی کے متعلق کہ یہ کیسا ہے تو اس کے گاؤں میں چلے جاؤ اس کے شہر میں چلے جاؤ اس کے شہر میں چلے جاؤ. وہ ولی وہ درویش تو کوئی نہیں سکتا
साहिब कमाल वो ही नहीं सकता जिसकी विलायत का लटका उसके शहर के बाहर बचाओ। उसकी महबूबियत के लिए जरूरी है कि उसके गांव में उसे लोग शरीफ कहें, उसे नेक कहें, उसे पाकीज़ा कहें, उसे अच्छा कहें, उसे बेहतर कहें। जब गांव के लोग कहते हैं ना, तब जाकर के इंसान की जिंदगी में चार चार लगता है, तब क्वालिटी पैदा होती है, तब खूबियां पैदा होती हैं। तो सूफिया के मिलन उन फकीरों में से थे, उन दरवेशों में से थे, अल्लाह के उन एक बंदों में से एक थे वो, कि पूरा किचोरा शरीफ, हिंदू हो या मुस्लिम हो, कोई भी कम्युनिटी हो, आप पहुंचो तो जितना पूछो कि सूफिया के मिलन की जिंदगी कैसी है, सूफिया के मिलन कौन थे, जहानी अशरफ कौन थे, हर एक यही कहता नजर आएगा कि हाँ हाँ हमारे बेहतरीन मोहसिन, हमारे बेहतरीन हमदर्द का नाम जहानी अशरफ है, सूफिया के मिलन है, हर एक कदर की निगाह से, हर एक मोहब्बत की निगाह से, हर एक प्यार की निगाह से उन्हें देखता रहा, और यही मोहब्बत और प्यार जो उन्होंने अपने घर के अंदर बांटा, अपने मोहल्ले में बांटा, अपने शहर में बांटा, तो वो एक शहर तक महदूद ना रहा, वो एक घर तक महदूद ना रहा। आज खुदा का शुक्र है, अल्लाह का एहसान अजीम है, जहां जहां सिलसिले जी अहले बैत की नहर बढ़ रही है, वहां से सूफी के मिलन का पैगाम बढ़ेगा। जो फैसला है एक दो के दिलों पे हुकूमत नहीं, करोड़ा करोड़ के दिलों पर हुकूमत सूफी के मिलन कर रहे हैं। और मुझसे कहा करते थे कि बात हो कि बेटा आप जिंदगी में चीज जरूर रखना, घर पर कोई भी मेहमान आए दस्तरखान वसी रखना, दस्तरखान वसी रखना, और अगर उसमें कोई आलिम दीन हो तो ये इंतजार ही मत करना कि वो आगे बढ़ करके आए तुम्हारा हाथ को पहले चुने, बल्कि जब तुम्हें मालूम हो जाए कि आलिम दीन है या हाफिज़े कुरान है, तो अपनी मसनद को छोड़ देना, खुद आगे बढ़ करके उसकी दस्तबोसी करना, उसकी दस्तबोसी करना, उसका हाथ चूमना। अजीजो ये तो उन्होंने हम लोगों को बचपन में सिखाया, हमने तो देखा हमारे उस्ताद मुहतरम उस्ताद मौलाना फकीहुल असर حضرت علامہ مولانا مفتی محمد اکرم العالم صاحب اشرفی شیخ الحدیث جامع شرف الدرجہ مقدسہ جب چکنار صوفی کے ملت کی بارگاہ میں جاتے ملاقات کیے جاتے تو حضرت جیسی داخل ہو کے ہمارے گھر میں بڑھ گئے تو گندے داخل ہوتے ابھی خبر نہیں کرتے کہ صوفی کے ملت کو کہ حضرت صوفی کے ملت آواز دیتے ہیں بچوں سے کہ بھائی جلدی مجھے اٹھاؤ عالم دین آ رہا ہے فقیر کا حال اٹھاؤ مجھے इन औलाद कितने प्यार से कितने सीधे से कराते हैं, वजह क्या है? फरमाया बेटा यही तो कमाल है, दुनिया नहीं समझ पा रही है, अरे ये वो लोग हैं, ये वो लोग हैं जो आहानी से नबी का दर्द से करके आते हैं, आका के कलाम का फरहान अपनी जबान सीने में ले करके आते हैं, जबकि ये मिलने आते हैं तो मैं इनके हाथ को नहीं छूता, जो ये फैजान ले करके आते हैं उसे अपने दिल में बसा रहा हूं। वो थे सूफी मिलन, वो थे उन ऐसी खूबियों के मालिक थे, जैसा कि आपको मालूम है बताया गया, आज को दीदी वीदी कल एक मिजाज की मस्जिद हो गया, मुस्तफा ने आज के लोगों ने झंडा बना दिया, एक मस्जिद कर दिया है, हालांकि ये वो दरवेश थे, एक हाथ से आता था दूसरे हाथ को खबर भी नहीं होता था।
आपके विशाल के बाद मालूम पड़ा कि मुझे हिंद में कैसे कैसे गौरवों मुसलमान किया मदद किया करते थे, कितनी गरीब बच्चे बच्चियों की शादियां कराते थे, तो घर के अंदर किसी को इल्म ना हुआ हुआ करता था कि सूफी ने मदद करने के आ रहे। अजीजों, कहने का मतलब यह है कि सूफी ने मदद का टाइटल लगाना बहुत आसान काम है। लेकिन सूफी ने मिलत बन के दिखाना बड़ा मुश्किल काम है। सूफी ने मिलत बन के दिखाना बड़ा मुश्किल काम है, बड़ा ही मुश्किल काम है। और ये वो लोग थे जो किसी चीज के मुताज नहीं थे। अल्लाह ने हर तरह का से नमाज रखा था, क्यों ना नमाज था जिसका मुझसे बड़ा कामिल जब बैत होने के लिए गए आज मैंने जहांगीर को गरीब नहीं किया है, अपनी मुराद बनाया है। और अल्लाह ने जो खूबियां मुझे अता फरमाई थी, जो नेमत मुझे मेरे खानदान से सिलसिला मुझ तक पहुंची थी, मैंने सब जहांगीर को अता फरमा दिया, जहांगीर को अता फरमा दिया। और जहांगीर का नाम पूरी दुनिया में खूब रोशन होगा और अल्लाह ने बड़ी अशरफ की जिंदगी गुजारेगी। याद उन्हीं का कर्म है, उसी मुर्शिद की दुआओं का असर है। वरना हम कहां मारिश कहां, हम कहां लड़न कहां, हम कहां जुलम है कहां, हम कहां गड़ाया कहां, हम कहां मुल्क हिंदुस्तान कहां। लेकिन ये सारी की सारी चीजें अगर हम ये कहें कि हमने अपने कमाल से हासिल कर लिया है, नहीं, ये उसी मुर्शिद के रहा की तवज्जो की देन है, उन्हीं की मोहब्बत, उन्हीं के प्यार और उन्हीं की दुआओं की देन है। अजीजों, चाहते हो कि अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें अपनी रजा का फरमाए, अपना रूह खास का फरमाए, तो ऐसे दरवेशों से निस्बत रखो, इनसे ताल्लुक पैदा करो, क्योंकि ये वही लोग हैं जैसा कि हजरत मौलाना फैज़ अहमद साहब ने फरमाया, ये वही लोग हैं जो जिनके बारे में कुरान में कहा गया कुन मा सादिकीन, सच्चों के साथ हो जाओ। ये वही लोग हैं कि अगर खुदा ना खास्ता तुम्हारी किसी भी इबादत रियाजत तक्वा परहेज़गारी में किसी चीज में कमी रह गई, तो ये खुदा की बारगाह में दुआ करते हैं कि ऐ अल्लाह अपने हबीब के तवसुल से इनकी नाकिस इबादत को कामिल बना के अपनी बारगाह में कबूल फरमा ले। ये हर हर लम्हा, हर हर पल, हर हर आन तुम्हारी हिफाजत करने वाले लोग हैं।